الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم بھائیو اور معزز خواتین دنیا کا ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ اسے اس زندگی میں خوشی ملے، دکھ سے اس کا سامنا نہ ہو، پریشانیاں اس کی زندگی میں نہ آئیں اور ہر لحاظ سے خوشی ہمیشہ اس کی زندگی میں باقی رہے۔ یہ دنیا میں پائے جانے والے ہر انسان کی خواہش بھی ہے اور یہ اس کی کوشش بھی ہوتی ہے کہ جہاں تک ہو سکے وہ اپنے لیے خوشیوں کا اس دنیا میں انتظام کرے اور انہی خوشیوں کو حاصل کرنے کے لیے لوگوں نے اس دنیا کے اندر ایسا نظام بنایا ہے جس میں چھٹیاں رکھی ہیں، جس میں جو ہے مختلف ٹرپس اور مختلف جگہوں پر سفر کر کے جانا، سیر و تفریح کرنا اور بہت ساری کھیل کود کی چیزیں جس میں انسان تھوڑی دیر کے لیے خوشی محسوس کرتا ہے۔ تو انسان کوشش یہ ضرور کرتا ہے کہ پیسوں سے کچھ نہ کچھ خوشیاں جو ہے خرید سکے، اور لوگوں کی بھی یہ کوشش ہوتی ہے کہ اس نام پر لوگوں سے کچھ نہ کچھ پیسے بھی حاصل کیے جائیں۔ اور انٹرٹینمنٹ کے نام سے بہت ساری چیزیں ہیں جو دنیا میں چلائی جاتی ہیں، بہت سارے ٹرینڈز ہیں جو کہ دنیا میں پائے جاتے ہیں۔ یہ سب چیزیں کیوں ہیں؟ کہ ہر انسان کی یہ خواہش ہے کہ اسے خوشی حاصل ہو۔ کسی بھی شخص کو آپ ایسا نہیں پائیں گے جو یہ چاہتا ہو کہ مجھے خوشی حاصل نہ ہو۔ اسی لیے ایک مرتبہ ایک پروگرام رکھا گیا، یہ مسلمانوں کی بات نہیں کر رہا ہوں، یہ نان مسلم جو ہے لوگوں کے تعلق سے بات ذکر کر رہا ہوں، کہ ان کے یہاں ایک پروگرام رکھا گیا جس کا ٹاپک یہ تھا کہ پاسورڈ فار ہیپینس۔ یہ انگلش کا ایک پروگرام جو ابھی بھی موجود ہے، مختلف جگہوں پر آپ سرچ کریں گے تو اس پروگرام کے تعلق سے آپ کو معلومات حاصل ہو جائے گی۔ تو اس پروگرام میں بڑی بھیڑ لوگوں کی اکٹھا ہو گئی، یعنی یہ معلوم کرنا ہر کوئی چاہتا ہے کہ آخر ہمیں خوشی کہاں سے مل جائے گی، کون سا ایسا پاسورڈ ہے جس کو دباتے ہی ہمارے سامنے ہماری خوشیاں بالکل ہمارے سامنے اسکرین پر فوراً آ جائیں گی اور ہمیں ہر طرح کی خوشی مل جائے گی۔ تو اس کا جو ٹاپک رکھا گیا وہ ٹاپک یہی تھا کہ ہیپینس فار پاسورڈ فار ہیپینس۔
पूरी वो इंग्लिश में एक तकरीर है जो पेश की गई है, सुनने का मुझे भी इत्तेफाक हुआ उसे। उसको सुनने के बाद ये अंदाजा हुआ कि ये वो चीजें हैं जो हमारे यहां किताबो सुन्नत में बहुत पहले से मौजूद है। ये सब चीजें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में हैं, आपके सहाबा की जिंदगी में हैं, और किताबो सुन्नत जो उनकी जिंदगी में अमली शक्ल में ये दोनों चीजें पाई जाती थी, उसका असर ये था कि उनकी जिंदगी में हर तरह से उन्हें खुशियां होती थी, उन्हें खुशियों के लिए कहीं जाना नहीं पड़ता था, किसी प्रोग्राम को अटेंड नहीं करना पड़ता था। लेकिन हमारा मामला ये हो गया कि हम उन चीजों को भूल गए, और जब हम उन चीजों को भूल गए तो इस तरह का कोई भी टॉपिक हमारे सामने आ जाए तो हमको बहुत ज्यादा अट्रैक्ट करता है, यानी हम बहुत ज्यादा उसकी तरफ खींच करके जाते हैं कि हमें मालूम हो जाए कि खुशियों का राज क्या है, खुशियां कहां से हासिल होती हैं, इसका पासवर्ड क्या है, और किस तरह से हम खुशियों के इस रूम में दाखिल हो सकते हैं, इंटर कर सकते हैं। ये चीजें आजकल जो है बड़ी कसरत से होती हैं। मेरे भाई, जो चार बातें उसमें जिक्र की गई थी वो चार बातें आपके सामने पेश करता हूं, ये बताने के लिए कि ये खुद हमारे यहां हमारे अपने मजहब में हमारे अपने दीन में बहुत जो है पहले बयान कर दी गई है। पहली बात इसमें ये जिक्र की गई है पासवर्ड के लिए, पहला जो है इस वर्ड का पहला जो लेटर है जो कि दबाना है वह ये है कि अपने अंदर फॉरगिवनेस, फॉरगेट और फॉरगिवनेस, ये दो चीजें जो है कि भूलने और माफ करने की सलाहियत पैदा कर। कुछ जो है आपके साथ हुआ है माजी में, पास्ट में हर एक के साथ चीजें होती हैं, तो जो कुछ भी हो चुका है माजी में उसे भूल जाए और जिसने ऐसा किया है उसे माफ कर दे। माफी नहीं करना है सिर्फ, बल्कि उसके हक में दुआएं करें। ये अगर आपके अंदर चीज आ जाती है तो ये आपकी खुशी का वो पहला राज है, ये उस जो है पासवर्ड का ये पहला लेटर है, इसके जरिए से आप खुशी की उस रूम में दाखिल हो सकते। आपकी जिंदगी का माजी क्या था, पास्ट क्या है, अतीत जिसे हिंदी में कहते हैं, हर इंसान का पास्ट होता है और प्रेजेंट होता है, फ्यूचर होता है, ये हर एक के साथ है, जिंदगी का ये हिस्सा है, हर एक का अपना कुछ ना कुछ माजी होता है, पास्ट होता है। अगर माजी की कुछ अच्छी यादें हैं तो हमेशा याद रखें कि जब भी आप उसे याद करेंगे तो आपका दिल खुश होगा, एक तरह की खुशी मिलेगी। लेकिन माजी की कुछ तलख यादें भी होती हैं, यानी कुछ ऐसी बातें जो है आपके पास्ट में जरूर गुजरी हुई होंगी कि आप कभी नहीं उसको याद करना चाहेंगे, और जब कभी भी उसकी याद आएगी तो उसकी टीस जो है दिल में जरूर फील होगी, आपको महसूस होगा वो तकलीफ जो है, फिर से उसका एहसास जो है, सिर्फ उसका याद आ जाना ही तकलीफ को फिर से जो है इसका एहसास दिला देता है। तो अब इसे क्या करना है, इसे भूल जाओ। जिस शख्स ने ऐसा किया था हमारे साथ और जिसकी वजह से ये हमारी जो है जिंदगी में हमारे अंदर ये चीज बैठ गई है कि फुला ने हमारे साथ फुला मौके पर ऐसा किया था, हमारे साथ उसने जो है मिसबिहेव किया, या हमारे साथ उसने बड़ी बदसलूकी की, हमें चीट किया, हमारे साथ जो है धोखा किया, कोई भी शक्ल हो सकती है मेरे भाइयों। लेकिन अगर आदमी ये सोच ले कि जिसने जो किया वो उसके साथ हमने तो सबको माफ कर दिया और अपने दिल में किसी के ताल्लुक से कोई चीज नहीं रखी और उसे याद करना भी नहीं चाहते, तो फिर उस तकलीफ से आदमी को निजात मिलती है, वो परेशानी फिर उसके साथ नहीं रहती। दो मिसालें पेश करता हूं प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से।
यानी मैंने आपसे कहा कि यही बातें अगर कोई इंग्लिश में आकर के बयान कर देता है तो हम लोग भी बड़े जो है उसको समझते हैं कि हाँ वाकई पता नहीं बड़ी अच्छी बातें कह गए जो है। लेकिन वही बात प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में मौजूद है, आपकी सीरत में मौजूद है। ये सीरत, आपकी ये जिंदगी जो हमारे लिए बहुत बड़ा सरमाए इफ्तिखार है, यानी हम मुसलमानों को तो इस बात पर फख्र करना चाहिए कि हमारे सामने हमारे रब ने जो है अपने रसूल की लाइफ को, उसकी जिंदगी को कहा कि ये मॉडल है आपके लिए, ये उसवा है आपके लिए। और वो जिंदगी हमारे सामने है, वो क्या है कि आप ताइफ के मैदान में, जब ताइफ के इलाके में गए, आपने लोगों को तौहीद की दावत दी, एक अल्लाह की तरफ बुलाया। पूरा वाकया बयान करूंगा तो शायद जो है खुतबे में ये पूरा वाकया ही बयान करते हुए बात खत्म हो जाए, सिर्फ उसका ये हिस्सा दिलाता हूं याद आपको कि आप तारीख में ये बहुत सुने हैं, सीरत में ये बहुत सुने, सही हदीसों में ये जिक्र है कि वहां के लोगों ने, वहां के जो बिल्कुल जो है अवबाश किस्म के बच्चे थे उनको लगा दिया और पत्थर मार करके प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लहूलुहान किया। आपको बड़ी तकलीफ पहुंचाई गई, उस तकलीफ का जिक्र सही बुखारी में भी मौजूद है। ये आपकी जिंदगी का एक हिस्सा था। लेकिन उसी सफर में ऐसा होता है कि जब आप आगे बढ़ते हैं और फरिश्ता आकर के कहता है आपसे कि ये पहाड़ के वरिष्ठ हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा गया अगर आप हुक्म दे दें, अगर आप ये चाहते हैं कि आप इनसे इनकी बदसुलूकी का बदला लें तो आपका रब इसके लिए तैयार है, आप सिर्फ हुक्म दे दीजिए, ये पहाड़ के फरिश्ते इस पूरी आबादी को दोनों पहाड़ों के बीच में पीस करके रख देंगे, आपके बदन से बहने वाला ये खून रब के जलाल को उसने दावत दी। लेकिन क्या कहा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, वो बस उतना ही याद दिला रहा हूं। क्या कहा उस मौके पर, क्या ये कहा कि हां वाकई इन्होंने बड़ी बदसुलूकी की है मेरे साथ, इनको सख्त सजा मिलनी चाहिए? नहीं, ये नहीं कहा। क्या कहा? सिर्फ इतना कहा कि नहीं, मैं तो सिर्फ ये चाहता हूं कि अल्लाह ताला इन्हें हिदायत दे, अल्लाहुम्मा हदी कौमी फइन्नहुम ला यालम। कोई बदला लेने का नहीं सोचा। अपनी जिंदगी में इस वाकये को हमेशा आप याद करें कि मुझे इन्होंने बड़ी तकलीफ पहुंचाई थी, ऐसा वह मेरे साथ किया इन्होंने, और कभी भी उनका सामना हो तो यही कि अरे इन्होंने तो मुझे बहुत तकलीफ पहुंचाई। नहीं नहीं, आपने कहा उसी मौके पर कि अल्लाह, दुआ देना इसको कहते हैं, अल्लाह तुम मेरी कौम को हिदायत दे दे, ये जानते नहीं है इसलिए इन्होंने हमारे साथ ऐसा किया। किसी शख्स के बुरे सलूक के बाद अगर हम उससे बदला लेने चले जाते हैं तो क्या कहा जाता है इसे, कि हम एक ही कश्ती के सवार हैं, यानी हम जो है एक ही कश्ती में सब बैठे हुए हैं, उसे जो है हमने, हमारी किसी बात पर गुस्सा आया तो उसने हमसे बदला लिया, हमें आया तो हमने उससे बदला लिया, बस यही है, तो सब तो बराबर हैं, इसमें से कोई ऐसा नहीं हो, कह लीजिए आज के जमाने में कि एक ही फ्लोर में सब रह रहे हैं। मेरे भाइयों, आपको उस फ्लोर में नहीं रहना है, अगर खुशी चाहते हैं तो उस फ्लोर में मत रहिए जिसमें सब रहते हैं, बल्कि आपका फ्लोर टॉप फ्लोर होना चाहिए जहां आपको अपना कुछ अलग करना होता है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में ये चीज मौजूद है कि जिसने आपके साथ बुरा किया, सिर्फ यही नहीं कि आपने माफ कर दिया, बदला नहीं लिया, बदला नहीं लिया, माफ कर दिया, बल्कि दुआ दिया आपने। जिस दिन किसी शख्स के अंदर यह चीज पैदा हो जाएगी, याद रखिए कि उसकी जिंदगी से खुशियां कोई नहीं छीन सकता।
जब हम किसी के लिए दुआ देते इतनी तकलीफ पहुंचने के बाद, तो न जाने हमारे लिए फिर कितने हाथ उठेंगे रब्बुल आलमीन से हमारे लिए दुआओं के लिए। दूसरी मिसाल आपसे दो मिसालें कादा देने के लिए, मक्का जब फतह हो गया तो फतह मक्का के मौके पर वही लोग जिन्होंने मक्के में आपको भी तकलीफ पहुंचाई थी, आपके सहाबा को भी बहुत तकलीफ पहुंचाई थी, पूरी बातें मैं नहीं पेश कर रहा हूं आपके सामने, आप अपने जहन में लेकर के आ जाइए कि कितनी तकलीफें उस मक्के के माहौल में पहुंचाई गई थी और कितनी जंगें थीं जो मक्के के इन्हीं लोगों ने मुसलमानों को खत्म करने के लिए, मदीने से उनको नेस्तो नाबूद करने के लिए कितनी चालें चली, कितनी जंगें उनके सरों पर थोपी। लेकिन जब आपने मक्का फतह कर लिया, वो सब कुछ यादें आपको नहीं थी कि इन्होंने मेरे साथ क्या किया है, वो सोचेंगे तो कभी खुशी नहीं मिलती। ये आपने नहीं सोचा उस मौके पर, बाद सहाबा ने भी कहा उस मौके पर, जिनको याद थी वो चीजें, वो जमाना याद था जब उसी मक्के की सरजमीन पर उन्हें बड़ी तकलीफें पहुंचाई गई थी। उन्होंने कहा अलयौम यौमुल मलहमा, आज तो जंग का दिन, आज तो यहां खून की नदियां बहाई जाएंगी, ये चीज जो है। लेकिन प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा उस मौके पर, सिर्फ इतना कहा ला तसरीब अलैकुम अलयौम। क्या हुआ था, हम उन चीजों को लेकर के आपको हरगिज हरगिज मलामत नहीं करेंगे, यानी कभी ये याद नहीं दिलाएंगे कि आपने हमारे साथ क्या किया। जो हो चुका है हो चुका है, वो एक पास्ट है, माजी है, गुजर चुका है, उसे ढो करके अपने साथ रखने से हमें कुछ मिलने वाला नहीं। आपने तो सबको माफ किया और क्या कहा, सिर्फ माफ नहीं किया, क्या कहा, मन दखल दारा अबी सुफियान फहुवा आमिन, कि अगर कोई अबू सुफियान के घर में भी चला जाए आज के दिन तो वो भी अमन से। अबू सुफियान जो हमेशा दुश्मनों की तरफ से सरदार था, वो लीडर था, वो जो है उसकी जिंदगी इसी में गुजरी थी। लेकिन उस मौके पर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तरफ से उसको ये तोहफा दिया, बजाय सजा देने के बजाय बदला लेने के, कि उसके घर को भी अमन की जगह करार दिया कि कोई उसके घर में चला जाए तो भी उसको कुछ नहीं कहा जाएगा। ये एक पहली बात थी, मैं इसी को अगर आगे बढ़ाऊंगा तो पूरा खुतबा भी इसी पर हो सकता है, मैं वो चार बातें पूरी आपके सामने जिक्र करना चाहता हूं। दूसरी बात जो जिक्र की उसमें यह बात थी कि होता यह है, आदमी आम तरीके से सोचता क्या है कि सामने वाला जो कहता है उसका असर ले लेता है और उसका असर लेकर के आदमी तकलीफ में अपने आप को महसूस करता है, परेशान होता है। उसकी तकलीफ की एक बड़ी वजह यह होती है, इसको यूं भी आप समझ सकते हैं, अगर मैं और बहुत क्लियर जो है इसको बयान करूं तो इसका ताल्लुक उसके फ्यूचर से होता है, यानी उसका जो प्रेजेंट है और फ्यूचर है उसको लेकर के बहुत सारी बातें होती हैं जो लोगों के मिलने की वजह से आती हैं सामने, तो आदमी उसकी वजह से बड़ी तकलीफ महसूस करता है। किसी शख्स की नौकरी नहीं है, जॉबलेस है, अभी आप उससे जब भी मुलाकात हो पूछे जॉब मिल गई, जॉब मिल गई, जितनी मरतब पूछेंगे आदमी को उतनी मरतब तकलीफ महसूस होती है। किसी शख्स को शादी हो गई, दो साल हो गए, तीन साल हो गए, चार साल हो गए, अभी तक बच्चा नहीं हुआ है, जब भी कोई मिलता है तो क्या पूछता है, क्या कोई खुशखबरी है, क्या कोई खुशखबरी, पूछने का अंदाज चाहे जितना भी अच्छा हो मेरे भाई, इनका ताल्लुक जो है इंसान की तकदीर से होता है। आदमी हो सकता है कि उसका ईमान अपनी जगह पर बड़ा जो है दुरुस्त होता है और
उसको उतनी परेशानी नहीं, अल्लाह ताला की जब मर्जी होगी तो इंशाल्लाह नौकरी हम कोशिश कर रहे हैं वो नौकरी भी मिल जाएगी, अल्लाह ताला की मर्जी होगी तो औलाद भी हो जाएगी। या किसी शख्स से ये पूछना आपकी तनख्वाह कितनी है, मेरे भाइयों अगर सामने वाले की तनख्वाह बहुत अच्छी होती तो खुद ही बयान करता फिरता रहता है, कोई मसला नहीं होता। लेकिन अब जब बहुत अच्छी नहीं होती है तो आदमी उसे बयान करना नहीं चाहता, लेकिन पूछ पूछ करके आदमी उसको तकलीफ में डाल देता है। यहां सिर्फ क्या करना है आपको, खुशी के लिए ये जहन में बैठा लीजिए कि यू डोंट राइट माई माई लक जो है ये, कि मेरी तकदीर के मालिक तुम नहीं हो। तुम्हारा ये सवाल, तुम्हारी ये जो चीज भी है उसकी वजह से मेरे माइंड पर कोई असर नहीं पड़ना चाहिए, और जिस चीज का भी ताल्लुक फ्यूचर से हो उसको हमेशा तकदीर के हवाले कर दीजिए। तकदीर पर ईमान ये इंसान को बड़ा सुकून पहुंचाता है। और उस पूरी बात का खुलासा यही है। तो दूसरी चीज जो इसमें सबसे अहम रखी गई वो क्या है, तकदीर पर ईमान। फ्यूचर में किसके साथ क्या होने वाला है कोई नहीं जानता, लेकिन अगर उसका तकदीर पर ईमान मजबूत है तो आदमी बड़े सुकून से रहता है, खुशी से रहता है, उसको परेशानी नहीं होती है। इसकी एक मिसाल मैं इससे पहले कभी आपको दिया हूं यहीं इस मस्जिद में, कि एक खातून के ताल्लुक से ये बात है जो नॉन मुस्लिम, जिसे बड़ी परेशानी थी, जो एक बहुत अच्छे जॉब पर थी, जॉब होल्डर जो है और बड़ी अच्छी है, जिसे आज के जमाने में कहते हैं बड़ी हैंडसम जो है सैलरी के साथ जो है, लेकिन एक डर हमेशा लगा रहता था। डर क्या लगा रहता था कि ये नौकरी है, प्राइवेट नौकरी है, प्राइवेट जॉब है, लोग ऐसे कहते हैं प्राइवेट जॉब है, इसकी कोई सिक्योरिटी तो है। तो ये जो है दिल में एक डर हमेशा उसके लगा रहता है कि आज इतनी अच्छी नौकरी है, इतने खुशी से रह रहे हैं और इतनी जो है खुशहाल जिंदगी है, ऐसी आदत पड़ गई है, लग्जरी लाइफ है, अगर ये नौकरी चली जाएगी तो मैं क्या करूंगी। नौकरी करते हुए आदमी के सामने ये चीज रहती है कि लोग शिकायतें भी करते रहते हैं, बहुत सी चीजें होती रहती हैं जिसे आज की जबान में आप चुगलखोरी करना कहते हैं, चुगलियां लोग खाते रहते हैं, जिससे नौकरी को डर भी लगा रहता है। तो इस चीज को लेकर के औरत बहुत परेशान थी, पता नहीं किस किस के पास गई हो, एक लंबी कहानी, उसकी आखिर में एक आलिम से उसकी मुलाकात हो जाती है और उसके सामने जब ये बात होती है तो उसने सिर्फ ये कहा कि बस आप अपने दिमाग में, यही उसको बैठाना होता है, यही है वो पूरा, अपने दिमाग में ये बैठा लो कि दुनिया में कोई भी शख्स आपका माल ले सकता है, आपकी नौकरी ले सकता है, आपका कुछ भी ले सकता है, लेकिन आपकी जो तकदीर आपके रब ने लिखी है वो कोई नहीं ले सकता, बस इतना कर लो, फिर ये सारी तकलीफें सारी बेचैनियां खत्म हो जाए। इसी को कहते हैं तकदीर परिमा। हमारे अपने दीन में तकदीर पर ईमान रखने को इतनी ताकीद की गई है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए इंसानी शक्ल में और आकर के हदीसे जिब्राइल में पूछते हैं ईमान के बारे में, तो क्या जवाब दिया, अंतुमिन बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रसूलिहि वल यौमिल आखिर व बिल कदर खैरिहि व शर। हमारे दीन में तकदीर पर ईमान, ये ईमान का एक जुज है, इसके बगैर तो किसी का ईमान मुकम्मल नहीं होता, ईमान का तसव्वुर नहीं कर सकते। तकदीर पर ईमान ये हमारी एक मुसलमान की जिंदगी का लाजमी हिस्सा है। ये जाहिर सी बात है कि जिसके यहां तकदीर पर ईमान इतना मजबूत हो तो मुस्तकबिल के अंदेशों से कभी भी परेशान होकर के अपनी इस वक्त की खुशियों को आग नहीं लगा सकता, वो खुश रहेगा, आदमी जैसे भी गए वो खुश रहेगा। तीसरी चीज, मैं पहले कह चुका हूं आपसे कि मैं ये चाह रहा हूं कि आज ही के खुतबे में बात मुकम्मल हो, इसलिए जल्दी बयान कर रहा हूं आपके सामने। तीसरी चीज जो है बयान की उसने, वो तीसरी चीज ये है
कि कभी भी कोई शख्स आपके पास आकर के दूसरों की अगर बुराइयां करना शुरू करता है तो आप उसे मत सुनिए, उसे मत सुनिए, और उससे ये कह दीजिए कि मेरा रोजा है। आदमी जैसे रोजा रखता है तो खाता पीता नहीं है, कोई शख्स खाना पेश करे तो क्या कहता है, मैं रोजे से हूं इसलिए नहीं खा सकता। अगर कोई इस तरह की गलत बात कर रहा है किसी के ताल्लुक से तो क्या कह दो, सिर्फ अपने दिल में ही कहना होता है, अपने मन से कहना होता है कि मैं रोजा रखे हुए हूं। किस चीज का रोजा है ये, कि मैं कोई गलत बात नहीं सुनूंगा, कोई गीबत नहीं सुनूंगा, कोई भी चुगलखोरी नहीं सुनूंगा, किसी की कमजोरी, हर इंसान के अंदर कमजोरियां होती हैं, वीक पॉइंट जिसे आप कहते हैं, किसी भी शख्स की जो कमजोरी है उसका कोई वीक पॉइंट है, कोई ला करके हमारे सामने पेश करे तो साफ साफ मना कर दीजिए कि मेरा रोजा है और मैं ये सुनना नहीं चाहता। आप आओ बाद में, मैं तो अभी रोजे से हूं, बाद में आओ कभी तो जो है बात करेंगे, अभी मेरा क्या है, रोजा है। कुछ दिनों तक ऐसे बात करेंगे तो लोग इस तरह की आदत छोड़ देंगे। अभी थोड़ी देर के लिए आप गौर कीजिए कि ये बात, और कुरान में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया है गीबत के बारे में, इसी को अरबी में गीबत कहा जाता है, चीज वही है, उसे क्या कहा जाता है, गीबत, बैक बाइट आप जो है कह लेते हैं। ये गीबत कुरान में अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह हुजरात में इसे मना किया, इससे रोका है, तो आखिर में क्या कहा है कि अयुहिब्बु अहदुकुम अन याकुल लहम अखीहि मैतन फकरहतुहु, कि क्या तुम में से कोई शख्स इस चीज को पसंद करेगा कि अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाए, सब नापसंद करेंगे इसको। दुनिया का कोई इंसान भी, सिर्फ मुसलमानों की बात नहीं, कोई इंसान भी इसको पसंद नहीं करेगा। तो ये देखिए यहां कहा गया है कि अपने मुर्दा भाई का गोश्त खा रहा है, उसी को तसव्वुर कीजिए क्या, कि मैं रोजे से हूं, आप मेरे सामने खाना पेश कर रहे हो, इसलिए मैं आपके साथ इस खाने में शरीक नहीं हो सकता। बात वही है, बात जो है बिल्कुल वही है कि मैं रोजे से हूं, आप मेरे सामने मेरे भाई का गोश्त ला करके पेश कर रहे हो कि मैं इफ्तार कर लूं, नहीं मैं रोजा इफ्तार करने वाला नहीं हूं, ऐसा करो आप तशरीफ ले जाओ फिर बाद में आपसे बात करेंगे, मैं अभी किससे हूं, रोजे से हूं। दूसरे अल्फाज में यूं कहिए कि ये जिंदगी में इस चीज को निकाल दीजिए, कभी भी कोई भी शख्स आपके सामने आकर के किसी भी शख्स के ताल्लुक से अगर उसकी बुराइयां बयान करे तो बजाय मजा ले ले करके सुनने के मना कर दीजिए उसको, नहीं नहीं हम किसी की गीबत नहीं सुन सकते। जब आप ऐसा करेंगे तो आपको बड़ी खुशी मिलेगी। जिस दिन दिमाग और दिल में ये चीज बैठ जाए कि हम किसी का बुरा नहीं चाहते तो ये याद रख लो कि दूसरा भी आपका कोई बुरा नहीं चाहेगा, ये इससे खुशी आदमी को हासिल होती है। ये तीसरी चीज थी। चौथी चीज जो इसकी है वो ये कि चाहे जो भी हो जाए खुशी ना जाए, ये जहन में बैठा लो कि चाहे जो भी हो जाए, हालात चाहे जैसे भी हो, खुशी का दामन हमारे हाथ से छूटने ना पाए। हमें खुश रहना है, हर हाल में खुश रहना है चाहे हालात जो भी हो। ये एक आखिरी बात थी उसकी। इस बात को थोड़ी सी जो है आप एक को एक मिसाल दो, एक दो मिसालों से समझाऊं। दुनिया में आदमी परेशान कब होता है मेरे भाइयों, जब कभी कोई मुसीबत आती है, परेशानी की घड़ी आती है तो आदमी थोड़ी देर के लिए परेशान होता है।
खुशियां उसके हाथ से चली जाती हैं, दुख के बादल आ जाते हैं, परेशानियों का सामना जहां होता है तो ये चीज होती है। दुनिया की सबसे बड़ी परेशानी किसी इंसान के लिए क्या है? उसकी औलाद को लेकर के हो सकती है। इंसान अपने से भी ज्यादा अपनी औलाद से मोहब्बत करता है। उसकी औलाद को लेकर के जब भी उसे कोई भी बात होगी तो उसे थोड़ी तकलीफ होती है, और ये फितरत है, इस्लाम इससे नहीं रोकता है। लेकिन ये चीजें क्या हैं? हमारी खुशियों की दुश्मन न बने, इससे हमारी खुशियां नहीं जानी चाहिए हमारे हाथ से। उसकी मिसाल हदीस से पेश करता हूं आपके सामने। सहाबा की जिंदगी में ये चीज कैसी थी वो आपके सामने पेश करता हूं। सही बुखारी और सही मुस्लिम की हदीस है ये। उम्मे सुलैम रजी अल्लाह तआला अन्हा, जो बड़ी मशहूर सहाबिया हैं, उनके बेटे का इंतकाल हो जाता है। उनके शौहर अबू तलहा रजी अल्लाह तआला अन्हा, दोनों का एक बेटा है छोटा सा। बच्चे की तबीयत खराब होती है, अबू तलहा रजी अल्लाह तआला अन्हो को काम से जाना होता है तो काम से चले जाते हैं। ये होता है कि हमारी जो जिंदगी है, जब कुछ हालात आते हैं तो उसकी वजह से हमें परेशान नहीं होना है। अपनी खुशी हमारे अपने हाथ में होती है, उसको हमको अपने हाथ में बाकी रखना होता है। वो चले गए काम पर, शाम को काम से वापस आते हैं, बच्चे का तब तक इंतकाल हो चुका होता है। उनकी बीवी बच्चे को उसी अपने घर में एक जगह, किसी को नहीं बताती हैं, एक तरफ बच्चे को रख देती हैं, और बच्चे को रखने के बाद एक तरफ खाना बनाती हैं। आज आप तसव्वुर नहीं करेंगे, एक औरत का दिल, और वो भी माँ का दिल है ये। किसका दिल है? माँ का दिल है। ये एक मिसाल है समझने की। मां का दिल है, बच्चा है, वफात पा गया है, एक तरफ बच्चे को रख करके, उसके जनाजे को रख करके क्या करती हैं ये? खाना पकाती। कोई और हो तो आप क्या तसव्वुर करेंगे कि बैठ के रोना शुरू कर देंगे। सबसे बड़ा मसला यही होता है कि रोएंगे नहीं तो पता नहीं लोग क्या कहेंगे। तो इंसान सिर्फ इसी भरम में रहता है, और उसकी वजह से अपनी खुशियां खुद जो उसके हाथ में होती हैं उसे जाया कर देता है। कुछ नहीं, उसके बाद अच्छा बनती हैं, संवरती हैं, जैसे शौहर के लिए औरतें बनती संवरती हैं, बढ़ती संवरती हैं, नॉर्मल जैसे रहता है, बिल्कुल वैसे ही नॉर्मल तरीके से। शौहर आते हैं, पूछते हैं, आते ही पूछते हैं, क्या पूछते हैं कि सवाल क्या होता है? बच्चा कैसा? क्योंकि बच्चे को बीमार छोड़ के गए थे। कहा बड़े बड़े आराम से है बच्चा। उनकी मुराद यही थी कि बच्चे की वफात हो गई है, तो जब वफात हो गई तो आराम से हो गया, जब बीमार था तो तकलीफ में था। उन्होंने समझा कि बच्चे की तबीयत सही हो गई है, खाया पिया, बीवी के साथ रात भी गुजारी, और उसके बाद उन्होंने कहा ये असल जो है कोट करना है इसमें। कहा अबू तलहा ये बताओ कि अगर हमने किसी से कोई चीज उधार ली थी और उसने अपनी चीज हमसे वापस मांग ली तो फिर हमें करना क्या चाहिए? कहा कि हमें खुशी खुशी वापस कर देना चाहिए। कहा कि फिर अपने बच्चे पर सब्र कर लो। ये चीजें हैं बस समझाने की, इतनी बड़ी बात घर में। लेकिन ये अगर माइंड सेटअप हो किसी का कि अल्लाह ने दिया था वापस दे दिया, दिया था जिसने उसने वापस ले लिया, वो वापस मांग रहा है तो हम खुशी खुशी उसको वापस कर दें। अब यहां फिर इंसान अपनी नॉर्मल हालत में रहता है, उसे कोई परेशानी बहुत ज्यादा इसको लेकर के नहीं होती है। इसी तरह से एक बाप के ताल्लुक से, सलफ के ताल्लुक से एक बात पेश कर देता हूं ये कि उनके सामने ये बात है, जवान बेटे का इंतकाल हो गया। ऐसा होता है कि कभी जवान बेटे का इंतकाल हो तो उस वक्त घर वालों की क्या कैफियत होती है आप समझ सकते हैं। बड़ी तकलीफ जो है बाप को, बड़ी तकलीफ थी, बड़ी तकलीफ थी, रो रहे थे, उन्हें सब्र नहीं आ रहा था। तो एक साहब जो उस जमाने के बड़े मशहूर जो है इमाम भी थे,
गए उनको तसल्ली देने के लिए और जाकर के सिर्फ इतना कहा, ये जो है हमें तसव्वुर में लाना होता, इतना कहा सिर्फ कि ये बताओ कि अगर कहीं ऐसा हो जाए कि तुम भी और तुम्हारे बेटा भी गिरफ्तार होकर के जेल खाने में चले जाएं और आकर के ये कहा जाए कि तुम्हारे बेटे को जेल से रिहा किया जा रहा है, अभी तुम्हारी मुद्दत बाकी है, तो रोओगे इस पर या ये कि तुम्हें खुशी होनी चाहिए कि चलो बच्चे को तो जेल से रिहाई मिल गई? कहा कि मुझे खुशी होगी कि चलो कम से कम बच्चे को तो जेल से रिहाई मिल गई। कहा कि ये दुनिया भी तो एक मोमिन के लिए कैद खाना है। दुनिया क्या है मोमिन के लिए? कैद खाना है। इस कैद खाने से तुम्हारे बेटे को रिहाई मिल गई है, अभी तुम्हारी रिहाई का हुक्म नहीं आया है, तो थोड़ी देर के दिनों के लिए सब्र करो, तुम्हारा भी वक्त आ जाएगा। कहा उसके बाद फिर उन्होंने कभी उनको रोना नहीं आया, फिर से वो नॉर्मल जो है जिंदगी। ये चीजें होती हैं तसव्वुर ये जो है। और जब इस तरह की सूरत हाल होती है तो इंसान को खुशी होती है और उसकी खुशियां उसके अपने हाथ में, और कभी भी कोई भी हो वक्ती तौर पर आंखों से आंसू आ जाए शरीयत में ये मना नहीं है, लेकिन उसको लेकर के हमेशा उस पर बाकी नहीं रहा जा सकता, उसका एक वक्त होता है और उस वक्त के साथ उसे खत्म हो जाना चाहिए। तो ये चंद बातें थी, एक आखिरी बात एक दो मिनट के लिए इस सिलसिले में, वो बात ये है कि मेरे भाइयों इंसान की जिंदगी की जो खुशियां हैं उन खुशियों के लिए एक बड़ी अहम चीज दौलत भी है। कोई भी शख्स ये इनकार नहीं कर सकता इस बात से कि ये दौलत इंसान की खुशी जो है इसके साथ जुड़ी हुई है, और इसी के लिए आदमी मेहनत करता है, अपने घर में खुशियां लाने के लिए मेहनत करता है, दिन रात मजदूरी करता है कि तो पैसे घर में आएंगे तो पैसे के साथ खुशियां भी आएंगी। ये एक हकीकत है, इसका इनकार नहीं कर सकते। मैं ये अब एक आखिरी बात पेश करना चाहता हूं खुशियों के ताल्लुक से। हर कोई इस बात को समझता है कि दौलत से भी इसका ताल्लुक है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी है, वो हदीस भी मैंने कई मरतबा पेश किया है, आपको सिर्फ याद दिला रहा हूं कि आपने कहा कि चार चीजें इंसान की खुशियों की अलामत होती हैं, उसमें से एक अच्छा घर भी है और जो है अच्छी जो है गाड़ी भी है, अच्छा जो है सवारी, और दो चीजें जिसका ताल्लुक तकदीर से है वो भी पेश किया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अच्छी बीवी और अच्छा पड़ोस। मैं फिलहाल सिर्फ ये पेश कर रहा हूं आपको कि ये अच्छे घर और अच्छी गाड़ी के लिए दौलत तो कमानी पड़ती है, यानी इसका ताल्लुक किससे है? दौलत से है। आदमी को कमाना पड़ता है, लेकिन ये दौलत इंसान को खुशियां कब देती है मेरे भाइयों? जब इस दौलत को कमाने में किसी का दर्द और किसी की आहें शामिल ना हो। वो दौलत इंसान को आराम नहीं देती है, सुकून नहीं देती है, खुशी नहीं देती है, जिस दौलत को कमाने में किसी का दिल हर्ट किया गया है और किसी की आहें, किसी पर जुल्म किया गया है और मजलूम की आहें अगर उठी हैं तो आसमान का सीना चीर करके भी रब्बुल आलमीन तक पहुंचती है। किसी को तकलीफ पहुंचाकर कभी कोई खुश नहीं रह सकता। इसीलिए कहा जाता है कि खुशी चाहते हैं तो जो दौलत हासिल कर रहे हैं, दौलत कमाना चाहते हैं, उसे जायज तरीके से कमाओ। कहीं किसी पर जुल्म करके, खयानत करके, किसी के साथ बदअहदी करके, किसी को धोखा दे करके अगर कुछ कमाया भी है, दौलत आई भी है, तो उससे खुशियां नहीं आएंगी, याद रख लीजिए, क्योंकि उस दौलत के साथ तो किसी की आहें भी जुड़ी हुई है। जिसको धोखा दिया है उस धोखा खाने वाले शख्स की आहें जुड़ी हुई है, और उन आहों के साथ खुशियां कभी नहीं मिल सकती। ये चंद बातें थी, इसी पर आज का खुतबा खत्म करते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब को दुनिया और आखिरत दोनों जगह पर हर तरह की कामयाबी नसीब फरमाए, हमारी दुनिया भी अल्लाह ताला खुश व खुर्रम बनाए
और आखिरत में जन्नत हमारा मस्कन बनाए। आमीन। अकूलु क़ौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह लि व लकुम व लिसाइरिल मुमिनीन फ़स्तग़फिरूहु इन्नहु वल ग़फूरुर रहीम। रब्बुल आलमीन।